हेलो गाइज, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ फ्रीडेक में। तो दोस्तों यहाँ पे Realme X2 के अंदर कुछ दिन पहले एक न्यू अपडेट आया था। ओके, तो गाइज अभी मैं जो कि आप लोगों को प्रेजेंट X2 के अंदर दोस्तों यहाँ पे क्या कुछ वर्जन है, मैं दोस्तों यहाँ पे जो कि आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो गाइज यहाँ पे जो कि आप लोग देख सकते हैं, देखिए 11_C.06 वाला दोस्तों अभी जो कि एक वर्जन है। तो गाइज यहाँ पे जो कि एक न्यू अपडेट रिसीव हुआ है Realme X2 के अंदर। एंड गाइज इसमें जो कि आप लोग एक बहुत ही बड़ा जो प्रॉब्लम था वो दोस्तों यहाँ पे जो कि फिक्स किया गया है। दोस्तों यहाँ पे जो कि बहुत दिनों से मेरे पास कमेंट्स आ रहा था कि भाई एक प्रॉब्लम हम लोग फेस कर रहे हैं Realme X2 के अंदर। ये दोस्तों बेसिकली ये कि जब भी आप लोग अपने कैमरा के साथ दोस्तों यहाँ पे कोई भी वीडियो को यहाँ पे शूट करते होंगे, देन गाइज ओनली जो कि यहाँ पे वीडियो प्ले होता है दोस्तों, यहाँ पे जो आप लोग का बैकग्राउंड ऑडियो रहता है वो दोस्तों यहाँ पे जो कि आप लोग को सुनाई नहीं देता होगा। तो उसको दोस्तों यहाँ पे जो कि फिक्स कर दिया गया इस वाले अपडेट के अंदर। तो गाइज फुल इस वीडियो के अंदर बेसिकली इसी के रिगार्डिंग बात करने वाला हूँ। तो यार वीडियो की एक बार से आप लोग लाइक जरूर करना, चैनल पे अगर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में एक बार से आप लोग प्रेस कर लेना। तो गाइज यहाँ पे अगर इस वाले अपडेट की बात करें तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो कि आप लोगों को एक इसका साइज़ देखने को मिलेगा 206 MB का दोस्तों यहाँ पे टोटल एक साइज़ है। एंड गाइज इसकी अगर हम लोग लर्न मोर के अंदर जाते हैं, ओके आई मीन दोस्तों यहाँ पे अगर इसकी फीचर की बात करें तो इसमें जो कि दोस्तों यहाँ पे ये देखिए नॉन इशूज़ फिक्स द इशू ऑफ साइलेंट वीडियो प्लेबैक आफ्टर रिकॉर्डिंग इन सम सेंसेस। तो गाइज यहाँ पे क्या है, बेसिकली जब भी आप लोग इस वाले अपडेट को दोस्तों यहाँ पे करेंगे, आप लोगों का यहाँ पे जो एक प्रॉब्लम था बेसिकली दोस्तों यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद जो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को साउंड्स नहीं आता था वो दोस्तों यहाँ पे जो कि फिक्स कर दिया गया है। तो गाइज यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, बेसिकली इसको जो कि एक बार से हम लोग कर देते हैं यहाँ पे डाउनलोड के अंदर क्लिक। देन गाइज यहाँ पे अपडेट करने के बाद एक बार से मैं दोस्तों यहाँ पे एज ए डेमो आप लोगों को दिखाऊंगा कि ये वाला दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम फिक्स हुआ या फिर नहीं हुआ। तो दोस्तों यहाँ पे डिवाइस सक्सेसफुली हो चुका है अपडेट एक न्यू वर्जन के अंदर। तो गाइज यहाँ पे मैं जो कि एक बार से आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। तो गाइज यहाँ पे जो कि आप लोग देख सकते हैं, देखिए इसमें जो कि एक न्यू वर्जन ऐड हो चुका है जो कि है दोस्तों यहाँ पे 11_C.07 वाला। इससे पहले था दोस्तों यहाँ पे 06 का। ओके एंड गाइज यहीं पे अगर बात करें इसकी एंड्रॉइड सिक्योरिटी पेज, तो दोस्तों यहाँ पे जो कि आप लोग एंड्रॉइड सिक्योरिटी पेज से दोस्तों यहाँ पे जो कि आप लोग को पहले वाला यहाँ पे देखने को मिलता है जो कि है दोस्तों यहाँ पे अप्रैल 5 का। इसमें दोस्तों जो एक बग था इसको दोस्तों यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। तो गाइज एक बार से मैं आप लोग जो कि दिखा देता हूँ कि एक बार से जस्ट लाइव ट्राई करके आप लोगों के सामने ही कि दोस्तों ये जो कि यहाँ पे वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। ओके तो गाइज यहाँ पे कर लिया है कैमरा को ओपन। ओके देन गाइज यहाँ पे एक बार से हम लोग कोई भी एक वीडियो दोस्तों यहाँ पे शूट कर लेते हैं। देन गाइज यहाँ पे देखेंगे कि ऑडियो हमें अभी सुनाई दे रहा है या फिर नहीं दे रहा है। तो गाइज यहाँ पे मैं जस्ट वही अभी जो कि लाइव एक दिखाने वाला हूँ आप लोगों को बेसिकली। तो दोस्तों यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये कुछ सेकंड रिकॉर्ड हो चुका है। एंड गाइज यहाँ पे देखेंगे कि हमारा अभी जो वॉइस में दोस्तों यहाँ पे बोला वीडियो के अंदर ही दोस्तों यहाँ पे आया फिर नहीं आया। तो गाइज यहाँ पे जो कि एक बार से आप लोगों के सामने मैं इसको प्ले कर देता हूँ। तो एक बार से कर लेते हैं इसका वॉल्यूम फुल। ओके देन गाइज एक बार से आप लोग जो कि सुनना। ओके एक बार से हम लोग कोई भी एक वीडियो दोस्तों यहाँ पे शूट कर लेते हैं। देन गाइज यहाँ पे देखेंगे कि ऑडियो हमें अभी सुनाई दे रहा है या फिर नहीं दे रहा है। तो गाइज यहाँ पे मैं जस्ट वही अभी जो कि लाइव एक दिखाने वाला हूँ आप लोगों को बेसिकली। तो दोस्तों यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये कुछ सेकंड रिकॉर्ड हो चुका है। एंड गाइज यहाँ पे देखेंगे कि हमारा अभी जो वॉइस में दोस्तों यहाँ पे बोला वीडियो के अंदर ही दोस्तों यहाँ पे आया है फिर नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप लोगों ने देखा कि दोस्तों यहाँ पे जो बग्स था एक आई मीन दोस्तों यहाँ पे अगर वीडियो रिकॉर्डिंग के दौरान आप लोगों को दोस्तों यहाँ पे ऑडियो नहीं आ रहा था, तो गाइज यहाँ पे जो कि बेसिकली इस वाले अपडेट में दोस्तों इसको जो कि फिक्स कर दिया गया है। सो गाइज ये जो कि बहुत एक छोटा सा अपडेट है 206 MB का। तो इसको जो कि Realme ने कुछ दिन पहले ही प्रोवाइड किया है। तो गाइज यहाँ पे जो कि सभी Realme X2 यूजर्स को ये वाला अपडेट दोस्तों बहुत ही जल्द मिल जाएगा। यहाँ पे मैक्सिमम लोगों को दोस्तों मिल चुका है ये वाला अपडेट। ओके तो और दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोगों को नहीं मिला तो सिंपली जो कि आप लोग वेट कर सकते हैं फॉर दिस अपडेट। तो गाइज यहाँ पे क्या है, बेसिकली आप लोग दोस्तों यहाँ पे मुझे बहुत सारे कमेंट्स कर रहे थे कि भाई अभी जो कि हमारा ऑडियो नहीं आ रहा है वीडियो के अंदर तो क्या करें। तो गाइज मैं जो कि ट्राई करके देखा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे मेरे डिवाइस के अंदर तो बहुत ही अच्छे से चल रहा था। मैं दोस्तों यहाँ पे वॉइस तो रिकॉर्ड हो रहा था। ओके सो गाइज यहाँ पे मैं सोचा यार क्या वीडियो बनाऊँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मेरे डिवाइस के अंदर तो बहुत ही आसानी से जो कि काम कर रहा है। आई मीन दोस्तों यहाँ पे क्या है, बेसिकली कुछ जो कि बग्स है दोस्तों यहाँ पे जो कि हर डिवाइस के अंदर जो कि आप लोगों को नहीं देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे कुछ डिवाइस में जो कि यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम रह जाता है। तो उसको दोस्तों यहाँ पे कंपनी अपडेट देके दोस्तों यहाँ पे फिक्स भी कर देता है। सो गाइज बेसिकली इस वाले अपडेट के अंदर आपको दोस्तों यहाँ पे एक न्यू वर्जन दिया गया है। होपफुली दोस्तों यहाँ पे जो कि हम लोग उम्मीद कर रहे थे कि एक जो चार्जिंग एनिमेशन है न्यू वाला ये दोस्तों यहाँ पे आ जाए, लेकिन दोस्तों अभी तक जो कि इस वाले अपडेट में इसको जो कि ऐड नहीं किया गया है। तो गाइज यहाँ पे उम्मीद कर रहा हूँ कि नेक्स्ट किसी अपडेट के अंदर Realme X2 में दोस्तों यहाँ पे हमें चार्जिंग एनिमेशन भी देखने को मिल जाए। तो गाइज इस वीडियो के अंदर बेसिकली इसी अपडेट के रिगार्डिंग बात करना था दोस्तों। यहाँ पे उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोग का पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद वीडियो को लाइक करना, चैनल पे अगर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी एक बार आप लोग प्रेस कर लेना। मिलता हूँ बाय एंड एज यूजुअल जय हिंद।